दोस्तों, क्या आप जानते हैं वो कौन से 5 जानवर हैं जिनकी दुआ और बद्दुआ दोनों ही अल्लाह ताला कबूल करता है। और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कभी भी उन पर जुल्म ना करो वरना उनकी बद्दुआ से तुम हलाक हो जाओगे। और वो 5 जानवर ये हैं, पहला कबूतर, दूसरा बिल्ली, तीसरा चिड़िया, चौथा कुत्ता, पांचवा चींटी। चींटी का नाम सुनकर आप हैरान जरूर हुए होंगे, क्योंकि आप सोचेंगे कि ये बहुत छोटा जानवर है, लेकिन मैं आपको बता दूं कुरान में चींटी के नाम पर अल्लाह ने पूरी सूरत को नाजिल किया है, जिसका नाम है सूरह अन-नमल। दोस्तों, वीडियो को आगे शेयर जरूर करें।